आईसीसी ने डब्ल्यूटीसी के 2021-23 साइकिल के लिए प्राइज मनी का ऐलान कर दिया है। ऑस्ट्रेलिया और भारत 7 जून से लंदन के द ओवल में भिड़ेंगे, जिसमें विजयी टीम $1.6 मिलियन यानी 13.2 करोड़ रुपए की भारी रकम घर ले जाएगी। $8 लाख यानी 6.5 करोड़ रुपए मिलेंगे। आईसीसी के मुताबिक 8 टीमों के बीच लगभग 31.4 करोड़ रुपए की राशि बांटी जाएगी। बता दें कि पिछले सीजन की तुलना में पूरे बजट पर्स या प्राइज मनी में कोई बदलाव नहीं किया गया है।